न्यूज़ 18 का रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला, दिल्ली में सभी पटाखों पर बैन, बाकी देश में ग्रीन पटाखों पर रोक नहीं। सुप्रीम कोर्ट बैन टू प्रोडक्शन सेल ऑफ ग्रीन फायर क्रैकर्स। सुप्रीम कोर्ट ने आज बेरियम का उपयोग करके ग्रीन पटाखों के निर्माण और उपयोग की मांग करने वाली याचिका को खारिज करते हुए फिलहाल उनके उत्पादन और बिक्री पर रोक लगा दी। अदालत ने दिवाली से पहले दिल्ली एनसीआर में पटाखों के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने के दिल्ली सरकार के फैसले में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया। कॉपी टू रिपोर्ट न्यूज़ 18 टू कॉपी सिमुल तला टुडे के ताउल अंसारी की रिपोर्ट दिल्ली से।